नाज़रीन और हाजरीन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि आगा साहब अम्ब्रेला वाटरफॉल पे पहुंच चुके हैं और अब आगे बहुत ही ज़्यादा स्टीप है और बिल्कुल पहाड़ की ढलवान है और रस्सी की मदद से आगा साहब नीचे आबशार की तरफ मूव करते हुए ऐसा लगता है कि जैसे हम किसी मिलिट्री ट्रेनिंग पर आए हुए हैं। और आप देख सकते हैं कि आगा साहब बड़ी फुर्ती से अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा और हमारे दो दोस्त बड़ी हसरत से देखते हुए आगा साहब को। और आगा साहब, यू कैन डू इट। खैर से पहुंचे, उसके बाद हमारा रास्ता साफ करें। आगा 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 साहब, सर यहाँ से वापस आया हूँ सर, पाँव स्लिप होता है। जा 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 तू, उसके बाद मैं जाता हूँ। आगा साहब बड़ी खूबसूरती के साथ आगे बढ़ते हुए, जैसा कि आप देख रहे हैं। आपकी वीडियो बन रही है आगा साहब, जल्दी से। जूम कर इसको। हाँ, मुझे वापसी में मैं लाके पता गया ये आएंगे कैसे वापसी पे? वो देख किस तरह घूम रहा है, उसका वजन नहीं है यार। वो हमारी प्रैक्टिस भी नहीं है ना, वो दिन में बेचारा कितनी दबाता होगा। स्पाइडरमैन वो अच्छा मेजर आगा नहीं पिया उन्हें। चल मेरी भाई, बंद कर वीडियो। आगा साहब बड़ी कामयाबी से अपनी मंजिल अबूर कर चुके हैं।